क्या कंडीशन थी निखिल की? इनकी कंडीशन बहुत क्रिटिकल थी। एक किसी तरह से यहाँ पर हम इनको लेके आते थे और बैठ बैठ के सीढ़ी चढ़ते थे। फिर जो है डॉक्टर साहब के निर्देशन में सारी चीजें इनकी सही हो गई। आज हम लोग बहुत खुश हैं। 4.8 mm डायमीटर था। हम MRI भी आपको डिस्प्ले पे लगा देंगे, आप देख लीजिए। जिम में मुझे लेग प्रेस से और डेड लिफ्ट से हुई। हाँ, लेग प्रेस से और डेड लिफ्ट से मेरी शुरुआत हुई थी इंजरी की। बेसिकली निखिल एक जिम ओनर है, डू विदाउट एनी सपोर्ट, है ना, और नॉट एबल टू वॉक प्रॉपरली और नॉट एबल टू डू एनीथिंग। मतलब आफ्टर जब ट्रीटमेंट, जब हमारे पास ये आए थे, ये कुछ भी नहीं कर पा रहे थे। अभी जब हमने इनका ट्रीटमेंट स्टार्ट किया तो हमने इनको बोला था कि 4-5 सीटिंग